एक लड़की घबराकर सड़क पर भागते हुए आती है और अचानक एक लड़के की गाड़ी पर बैठ जाती है। वह लड़के से कहती है, जल्दी गाड़ी चलाओ। तभी पीछे से कुछ गुंडे भागते हुए आते दिखाई देते हैं। वह गाड़ी चलाने से मना कर देता है। तभी लड़की अचानक लड़के की गर्दन पर चाकू रख देती है और कहती है, क्या कहा तुमने, दोबारा कहो। डर के मारे लड़का तुरंत गाड़ी भगा देता है, लेकिन पीछे से एक गुंडा स्नाइपर से गोली चला देता है और गोली लड़की को लग जाती है। लड़का घबरा जाता है और उसे सीधे अपने घर लेकर जाता है, जहाँ वह उसकी मलहम पट्टी करता है। तभी अचानक दो गुंडे लड़के के घर पहुँच जाते हैं और लड़के पर बंदूक तान देते हैं, लेकिन तभी घायल लड़की हंसने लगती है और गुंडों से कहती है, बंदूक नीचे करो, ये मेरे साथ है, इसने मेरी जान बचाई है। फिर लड़की लड़के से हाथ मिलाती है और अपना नाम बताती है। असल में वह शहर के सबसे बड़े डॉन की बेटी होती है। लड़की खुश होकर लड़के को तोहफे में सोना, पैसे और अपनी लग्जरी कार की चाबी देती है और कहती है, अब आराम से ऐश करो। लड़के ने जान बचाई, वो 1 लाख तो डिजर्व करता है।